वैज्ञानिकों को डायनासोर के बीमारियों के सबूत डॉली नाम के एक डायनासोर के फॉसिल से मिले हैं। ये फॉसिल जुरासिक पीरियड का है, जो 15 करोड़ साल पहले जीवित यह डायनासोर शाकाहारी था। वैज्ञानिकों के टीम ने डॉली डायनासोर के गर्दन की हड्डियों की जांच की। इसमें 3 हड्डियों का आकार कुछ अलग था। उनके अनुसार ये हड्डियां डायनासोर के रेस्पिरेटरी सिस्टम से जुड़ी हुई थी। उनका सीटी स्कैन करने के बाद पता चला कि पहले फेफड़ों में इन्फेक्शन फैला होगा और उसके बाद हड्डियों तक वो पहुंचा होगा। इन्फेक्शन के दौरान डायनासोर को बीमार इंसान की तरह खांसी छींक आया होगा। यह एक तरह का फंगल इन्फेक्शन होता है जो मोल्ड कणों को सूंघने से होता है।